नमस्ते। ज्ञान सागर चमन चैनल पर आपका स्वागत है। और आज आपको सर्दी खांसी जुकाम से बचने के तरीके और अगर हो गया तो उससे कैसे छुटकारा पाए, उसके लिए आपको ज्ञान सागर चमन चैनल पर महत्वपूर्ण जानकारी दिया जा रहा है। सर्दी जुकाम यानी कफ बढ़ा हुआ होना, जिसकी अच्छी दवा है शहद या गुड़ या चूना। जो पान वाला बेचते हैं, खैनी वाला खाते हैं, वो चूना खैनी के साथ नहीं खाना है, पान के साथ खा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा कथा नहीं होना चाहिए। गाय का घी नाक में डाल सकते हैं, हल्दी दूध में मिला के ले सकते हैं, और इसमें यदि घी मिला दे तो बहुत अच्छा। और इस तरह से आपका सर्दी खांसी जुकाम तीनों में लाभ होगा। अब है अगला अदरक, सौंठ, हल्दी, चूना, किशमिश, दालचीनी, मेवा दाना। इसके साथ काली मिर्च या तुलसी का पत्ता ले सकते हैं। ठीक है, किसी एक को अदरक का रस प्लस शहद मिलाकर हल्का गर्म करके पी सकते हैं, या अदरक का रस प्लस तुलसी का रस हल्का गर्म करके शहद मिला करके ले गर्म करने के बाद ही शहद मिलाया जाता है, पहले नहीं। उसके पहले शहद नहीं मिलाया जा सकता है। ठीक है, सब मिलाकर एक बार में 1 चम्मच से ज़्यादा नहीं लें। सुबह खाली पेट, दोपहर शाम 3 बार ले सकते हैं। सुबह खाली पेट लेना है, दोपहर में भोजन के 2 घंटा बाद लेना है, और शाम को भी जो है भोजन के 2-3 घंटा बाद लेना है। हल्दी 1/4 चम्मच दूध में डालकर उबाल ले, और रात में सोते समय जो है ले। कच्ची हल्दी के छोटे टुकड़े करके हल्दी में दूध में हल्दी दे करके गर्म कर ले, और इसको जो है खाना खाने के बाद गर्म पानी से भी ले सकते हैं। अगर दूध नहीं है तो गर्म पानी से भी ले सकते हैं। ठीक है, रात में सोते समय 1 गिलास गाय का दूध, 1/4 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच घी उबाल कर चाय की तरह पी ले। मतलब दूध को गरमाना है बढ़िया से, उसके बाद हल्दी भी दे के उसमें औटाना है, उबालना है, साथ में जो है 1 चम्मच घी भी देना है। इस तरह से आपको सर्दी खांसी जुकाम जो है ठीक हो जाएगा। फिलहाल के इतना का ही जानकारी है। आगे आपको और सब रोगों के बारे में धीरे धीरे जानकारी देते रहेंगे। आप लोग जो है अपने दैनिक आहार विहार और खान पान से ही सभी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।